हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सबके। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में आपको साउंड सेटिंग के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना। और हाँ दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करनी है। अब दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो दोस्तों आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ से दोस्तों आपकी जो साउंड की सेटिंग होती है वो चालू हो जाती है, ये देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे ही जो है ये वाइब्रेट ऑन रिंग। इससे क्या होता है दोस्तों, जो आपके इनकमिंग कॉल आती है, जब आपको कोई फ़ोन आता है तो आपकी जो रिंगटोन होती है उसके साथ साथ जो फ़ोन जो रिंग होता है वो इसी ऑप्शन की वजह से होता है। अगर आप इसे ऑफ़ कर देते हैं तो आपकी जो रिंगटोन होंगी सिर्फ वही बजेगी, फ़ोन जो है वाइब्रेट नहीं होगा। इसे आप ऑन कर लेते हैं तो फ़ोन भी वाइब्रेट होगा। अब दोस्तों दूसरा जो ऑप्शन है नीचे ये साउंड मोड, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें ये तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। फर्स्ट ऑप्शन जो है रिंगिंग। इससे क्या होता है, आपको फ़ोन आएगा तो आपका फ़ोन रिंगिंग रहेगा, रिंगटोन भी बजेगी और फ़ोन वाइब्रेट भी होगा। अब दोस्तों नीचे आपको ऑप्शन दे रखा है वाइब्रेट का। अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपका जो फ़ोन है सिर्फ वाइब्रेट होगा, रिंग नहीं बजेगी। अब जो नीचे लास्ट ऑप्शन है साइलेंट मोड, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो फ़ोन है साइलेंट हो जाएगा। ना कॉल कॉल आएगी तो ना रिंगटोन बजेगी और ना कोई नोटिफिकेशन। अब दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे ये वॉल्यूम की चार लेवल दे रखे हैं, जिससे क्या होता है दोस्तों, फर्स्ट जो है मीडिया। इससे आपका जो मीडिया का वॉल्यूम होता है वो अप डाउन होता है। और नीचे जो रिंगटोन दे रखी है, इससे रिंगटोन का वॉल्यूम अप डाउन होता है। और इसके नीचे नोटिफिकेशन दे रखा है, इससे नोटिफिकेशन का वॉल्यूम अप डाउन होता है। और इसके नीचे जो अलार्म दे रखा है, अलार्म का वॉल्यूम अप डाउन होता है। अब दोस्तों इसके नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वॉल्यूम बटन फंक्शन। तो दोस्तों ये जो वॉल्यूम के जो बटन होते हैं आपके फ़ोन में दो, अप और डाउन के, इसे आप अगर आप चाहें तो ये मीडिया का वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं और इससे चाहें तो आप रिंगटोन का वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। इससे आपको यहाँ से ये दो ऑप्शन दे रखे हैं, इससे सेलेक्ट करके कर सकते हैं। अगर दोस्तों मैं मीडिया पर रखता हूँ तो इससे क्या होगा, मीडिया का वॉल्यूम जो देख सकते हैं दोस्तों, जो मीडिया का वॉल्यूम होगा वो कंट्रोल होगा। अगर दोस्तों मैं इसे रिंगटोन पे कर देता हूँ तो रिंगटोन का वॉल्यूम अप डाउन होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं। तो आप जो भी करना चाहें इस पर सेट कर सकते हैं बटन पे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब। तो दोस्तों इस ऑप्शन से क्या होता है इस वीडियो में आपको नहीं बता पाऊँगा, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर कई सेटिंग होती हैं, उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसमें दोस्तों आपको बस बता देता हूँ, अगर आप इस ऑप्शन को ऑलो कर देते हैं तो आपको ना कोई मैसेज आएगा, ना कोई कॉल आएगी और ना कोई अदर नोटिफिकेशन आएगा। तो दोस्तों अब आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिंगटोन का। तो रिंगटोन पे क्या है दोस्तों, जो आपकी फ़ोन की जो रिंगटोन होगी वो आप इसे यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको फ़ोन में दो सिम होंगे तो आपको सिम 1 और सिम 2 करके मिलेगा, और आपके फ़ोन में सिर्फ एक सिम होगा तो आपको सिम 1 मिल जाएगा। तो दोस्तों आप जिस भी सिम पे रिंगटोन लगाना चाहते हैं, गाना लगाना चाहते हैं, जब आपके फ़ोन आएगा तो आप गाना बजेगा, वो आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको सिम 1 पे लगा के दिखा देता हूँ। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपके फ़ोन में जो रिंगटोन होंगी फ़ोन की तरफ से जो आती हैं वो यहाँ पे आ जाएंगी सभी। और आप अगर अपनी फ़ाइल मैनेजर से लगाना चाहते हैं जो आपने डाउनलोड की है, तो आप सेलेक्ट फ्रॉम फाइल का ऑप्शन दे रखा है, इस पर क्लिक करके और यहाँ से कोई भी जो आपने गाना डाउनलोड किया वो लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आप सिम 2 पे भी लगा सकते हैं। इसी तरीके से आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे ये मैसेज टोन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये जो मैसेज टोन का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें भी वही ऑप्शन आएगा सिम 1 और सिम 2 का। अगर आपके फ़ोन में दो सिम है तो आप जिस भी सिम पे मैसेज टोन लगाना चाहते हैं आपको उस पर क्लिक करना है। और ये फ़ोन की तरफ से जो टोन आती है मैसेज टोन वो यहाँ पर आ चुकी हैं। और अगर आप अपने डाउनलोड की ही टोन लगाना चाहते हैं, डाउनलोड करी हुई, तो आपको सेलेक्ट फ्रॉम फाइल पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ से आप कोई भी जो आपने डाउनलोड किया सेलेक्ट करके यहाँ से इस पर लगा सकते हैं मैसेज टोन पे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ये नोटिफिकेशन साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो अभी जो साउंड बजा था नेट ऑन होने के बाद जो भी नोटिफिकेशन आते हैं तो वो इसी साउंड से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी जो रिंगटोन बजी थी वो ये थी। अगर आप चाहें तो कोई और लगा सकते हैं, ये कर सकते हैं। ये फ़ोन की तरफ से नोटिफिकेशन आई हुई टोन है। अगर आप डाउनलोड करी हुई लगाना चाहते हैं तो आपको सेलेक्ट फ्रॉम फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है यहाँ से, और यहाँ से सेलेक्ट करके लगा सकते हैं।
अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मोर साउंड एंड हैप्टिक्स। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा सेटिंग होती है वो आ जाएंगी। जैसे कि दोस्तों आप फर्स्ट नंबर पे देखेंगे डायल पैड टोन। तो दोस्तों जैसे कि आप कोई भी क्या नाम है कीबोर्ड वगैरह पे टाइप करते हैं या नंबर वगैरह टाइप करते हैं तो साउंड आता होगा आपको कभी कभार अगर आपने ऑन कर रखा होगा तो आएगा, और नहीं कर रखा है तो नहीं आएगा। तो दोस्तों वो इसी बटन की वजह से आता है। अगर आप इसे ऑफ कर देंगे तो आपका जो डायल पैड टोन होगा वो नहीं आएगा, आप इसे ऑन कर देंगे तो डायल पैड साउंड आएगा। अब दोस्तों दूसरे नंबर पे है लॉक स्क्रीन साउंड। अगर आप दोस्तों जब आप लॉक स्क्रीन को लॉक करते हैं, फ़ोन को अपने लॉक करते हैं तो आपको एक साउंड आता होगा, वो दोस्तों इसी की वजह से आता है। अगर आप इसे ऑफ कर देंगे तो साउंड नहीं आएगा, इसे ऑन करेंगे तो साउंड आएगा। ये स्क्रीनशॉट का साउंड है दोस्तों, जब आप अपने फ़ोन में स्क्रीनशॉट लेंगे तो उसका साउंड आएगा, इसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से। और ये डिलीट का साउंड है, जो अब आप किसी फाइल को डिलीट करते हैं तो एक साउंड आता है नहीं, वो इसी की वजह से आता है। तो आप इसे भी यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये दोस्तों टच का साउंड है, जैसे आप कोई भी बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको एक टच का साउंड आएगा, तो आप इसे भी यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। और लास्ट में दे रखा है वाइब्रेट ऑन टच। तो दोस्तों आप जिस भी फंक्शन पे क्लिक करेंगे तो फ़ोन साउंड के साथ साथ यहाँ पे ये टच वो फ़ोन वाइब्रेट भी होता है, वो इसकी वजह से होता है। इसे ऑफ कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको रिड्यूस नोटिफिकेशन फीडबैक ऑन फुल स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका क्या मतलब होता है दोस्तों, जब आपकी स्क्रीन इस तरीके से होती है ऊपर की साइड और कोई नोटिफिकेशन आता है तो उसका जो साउंड होता है वो कम हो जाएगा इस टाइम। तो दोस्तों ये उसका ऑप्शन है, अगर आप इसे चाहें तो ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रियल साउंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप अपने फ़ोन के साउंड को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस फ़ोन का जो साउंड होता है वो कस्टमाइज़ हो जाता है, जैसे कि आपको टीवी में देखने को मिलते हैं साउंड इफ़ेक्ट्स। ये मूवी का है, ये स्मार्ट, ये गेम, और ये आप गाना बजा के इन्हें ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे गाना नहीं बजा सकता, क्योंकि मैं इस पर गाना बजा दूंगा तो दोस्तों कॉपीराइट आ सकता है। तो दोस्तों साउंड से रिलेटेड ये सभी सेटिंग थी जो मैंने आपको बता दी हैं। सो आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।